माय डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा कॉन्सेप्ट है साउंड ऑफ ओ। ओ का प्रोनाउंसिएशन कैसे किया जाता है, उसमें देर आर सो मेनी रूल्स विच आई एम गोइंग टू टेल यू। फर्स्ट रूल, जब दो कॉन्सोनेंट के बीच में ओ आए, जब दो कॉन्सोनेंट के बीच में ओ आए तो ओ का उच्चारण हम आ से किया करते हैं। ओ का उच्चारण कैसे किया जाता है? आ से किया जाता है। जैसे जी और डी दोनों के बीच में ओ आया है तो हम क्या कहते हैं प्रोनाउंसिएशन में? गॉड। पी और टी के बीच में आया पॉट, सी ओ टी, कॉट, सी ओ एन जी। सॉन्ग, एन ओ टी, नॉट, डॉग, हॉट, हार्ट, लॉक, बॉन्ड। इसी प्रकार से सेकेंड रूल है, जब किसी शब्द में ओ आए और उसके ठीक बाद व्यंजन हो और व्यंजन के बाद कॉन्सोनेंट के बाद ई आए। क्या आए? ई आए। तो ओ का उच्चारण हम वहां क्या करते हैं? प्रोनाउंसिएशन ओ के अर्थ में करते हैं। किसके अर्थ में करते हैं? ओ के अर्थ में करते हैं। जैसे एन ओ टी ई, नोट, सी ओ डी ई, कोड, बी ओ टी ई, वोट, एम ओ डी ई, मोड, सी ओ एन ई, कोड, जी एच ओ एम ई, होम, बी ओ एन ई, बोन। यदि शब्द के अंत में ओ हो और ओ का उच्चारण हमेशा उसका ओ का उच्चारण ओ के अर्थ में ही किया जाता है। जैसे ए जी ओ, एगो, मैंगो, जियो, गो, जीरो, हीरो, मेट्रो, एगो। इसी प्रकार से नेक्स्ट रूल है, यदि शब्द के अंत में ओ एन ओ आर हो तो, अर्थात जो हमारा वर्ड है वो ओ एन या ओ आर से समाप्त होता हो तो भी हम उच्चारण उसका अ से करते हैं। जैसे एम ओ एन ई एन आई टी ओ आर, मॉनिटर, एम आई डबल एस आई ओ एन, मिशन, यूनियन, डॉक्टर, रिबन, लेसन, ट्यूटर, ट्यूशन। देखिए सब जितने वर्ड्स हैं इसमें या तो आर आया हुआ है या एन आया हुआ है। इसके अलावा और भी वर्ड्स हैं, उसको आप देख सकते हैं। नेक्स्ट रूल है हमारा, जब शब्द के अंत में ई आर हो तो भी हम उस ओ का उच्चारण आ से करते हैं। जैसे स्नॉर, एस एन ओ आर, एफ ओ आर ई, फायर। इसी प्रकार से नेक्स्ट रूल है, जब शब्द के अंत में वी हो, जब शब्द के अंत में वी हो तो ओ का उच्चारण हम ऊ के अर्थ से करते हैं। जैसे मूव, एम ओ वी, मूव, प्रूव, रिमूव, अप्रूव। ऐसे बहुत से वर्ड इसके अलावा भी हैं, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए थोड़ा सा एग्जाम्पल दे दिया है। नेक्स्ट रूल है, जब शब्द में डबल ओ आए, वर्ड में अगर डबल ओ आता है तो वो भी उसका उच्चारण हम ऊ से करते हैं, हिंदी के ऊ से करते हैं। जैसे लुक, एल डबल ओ के, बी डबल ओ के बुक, के डबल ओ के कुक, टी डबल ओ के कुक, टुक, फुट। उसके बाद अब एक्सेप्शन ऑफ द रूल है। देखिए अंग्रेजी मिक्स भाषा है, लैंग्वेज है, इसके बारे में कोई फिक्स नहीं कहा जा सकता है। इसलिए जैसे यहाँ पर हमने एक वर्ड, ये यहाँ है नोट, कोड, तो यहाँ पर आप सी ओ एम ई इस फार्मूला से मिलता है, लेकिन ये एक्सेप्शन ऑफ द रूल है। कम है, सम है, नॉन है, ऐसे बहुत से वर्ड हैं जो कि हम बिल्कुल क्लियर नहीं कर सकते हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको रोज नए वीडियोस मिल सकें। लाइक करना न भूलें, शेयर करना न भूलें।